ये हमारा छोटा सा दर्जी है। ये देखें ये क्या कर रहा है, ये कपड़े सिलाई कर रहा है। अभी मैं बाहर गई हूँ, बाहर से आई हूँ, तो ये देखें मैं वैसे स्विच उतार के गई थी, मैंने कहा कोई नुकसान ना हो, बच्चे का नहीं पता चलता उंगली दे लेंगे कुछ भी। तो ये ड्रेस ऐसे ही रखा हुआ था, ये एक हाथ से मशीन चला रहा था। अस्सलाम वालेकुम दर्जी साहब, एक ड्रेस मुझे भी सिलाई कर दो। कर दोगे? इधर लगा। अच्छा इसको ये पता है यहाँ पर हम लोग ये फिरकी लगाते हैं ना, तो यहाँ लगाने की कोशिश कर रहा है। अच्छा तो मैं ये अपना ड्रेस सिलाई कर रही थी, जब मुकम्मल हो जाएगा तो मैं आप लोगों को ये दिखाऊंगी। ये बहुत ही खूबसूरत होगा। ये एक रेशमी स्टफ नेट का ड्रेस है जो कि पहले भी मैंने आप लोगों को दिखाया। ये बहुत, इसका कलर पीच कलर है जो कि बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत है। अच्छा ये मेरे पास लेस पड़ी हुई थी, मुझे समझ नहीं आ रही थी मैं क्या लगाऊं, तो मैंने ना इसके ऊपर ये वाली लेस लगाने लगी हूँ। वैसे सेम लेस भी मैं इस तरह की छोटी छोटी लेके आई हूँ, उस्तारी वाली, वो साइडों पे ऐसे लगा कर ना ऊपर ये लगानी है। तो ये ड्रेस बहुत ही खूबसूरत बनने वाला है। और दूसरी बात ये है कि एक प्यारी सी बहन ने कमेंट किया था कि आप ही होम टूर दें, तो होम टूर तो मैं आप लोगों को नहीं दे सकती। यहाँ पे मेरे अलावा एक और भी फैमिली है जो यहाँ रहती है, तो हर किसी की प्राइवेसी है, तो आपको मैं रूम टूर दे सकती हूँ। तो ये मेरा छोटा सा रूम है, यहाँ पर भी मैं कपड़े भी सिलाई करती हूँ, मेरे बच्चों के भी यहाँ चीज़ें हैं। ये अभी कपड़े धोकर लाई हूँ, टोकरी में ऐसे ही पड़े हुए हैं, और बच्चों के खिलौने हैं, यहाँ मैं कपड़े सिलाई कर रही हूँ। और ये रूम टूर, मेरा छोटा सा रूम मेरे लिए बहुत खूबसूरत है। तो बाकी रूम टूर इंशाल्लाह मैं आप लोगों को कभी दूंगी इंशाल्लाह। तो अभी फ़िलहाल मैंने कहा छोटी सी वीडियो बना लूँ। आप लोगों को पता है मेरा मोबाइल ख़राब है, आप लोग मेरे लिए स्पेशली दुआ करें कि अल्लाह पाक मेरी मुश्किलें आसान करे, और जो भी मेरी परेशानी है, जो भी मेरा काम रुके हुए हैं, सब हो जाएं। आप लोगों ने स्पेशली मेरे लिए दुआ करनी है। एक तो मैंने अपनी बच्ची के लिए स्कूल देखने के लिए जाना था, अपनी बेटी का एडमिशन करवाना था। ये मेरी बेटी 4.5 साल की होगी, उसका ना एडमिशन मैंने करवाना है। तो मुझे समझ नहीं आ रही मैं स्कूल कौन सा कहाँ जाऊँ। जिस भी स्कूल जाती हूँ ना, तो स्कूल में ना फीसिस बहुत ज़्यादा हैं।